ट प्राइम टाइम न्यूज के स्वागत है రాజేపేట దర్గా పీఠాధిపతి హజ్ కమిటీ చైర్మన్ హుస్రుపాషా రంజాన్ పారదను అనంతరం ఏర్పాటు చేసిన ఈద్ మిలాబ్ వేడుకల్లో శాసనసభ్యులు కాంగ్రెస్ పార్లమెంట్ నియోజకవర్గ ఇన్ఛార్జ్ రేవూరి రెడ్డి మాజీ ఉప ముఖ్యమంత్రి స్టేషన్ గన్పూర్ శాసనసభ్యుడు కడియం శ్రీహరి వరంగల్ పశ్చిమ శాసనసభ్యుడు జిల్లా కాంగ్రెస్ పార్టీ అధ్యక్షుడు నాయని రాజేందర్ రెడ్డి వర్దనపేట శాసనసభ్యులు కెఆర్ నాగరాజు భూపాలపల్లి శాసనసభ్యుడు గంట్రా సత్యనారాయణరావు వరంగల్ పార్లమెంట్ నియోజకవర్గ ఎంపీ అభ్యర్థి డాక్టర్ కడియం కావ్య వరంగల్ జిల్లా డిసిసి అధ్యక్షురాలు ఎర్రబెలి స్వర్ణ ఇతర సీనియర్ నాయకులు పెద్దలు పాల్గొన్నారు और डिस्ट्रिक्ट के मुसलमानों में बेचैनी थी तो जो एम एल ए जीते हैं वो हमसे मिले नहीं हमारे से मुलाकात नहीं हुई हम एक दूसरे से साथ बैठे नहीं थे तो अलमदुल्लाज नागराज साहब से लेकर जाहब सत्य नारायण साहब सब यहाँ पर हैं और आज की महफिल की ख़ास बात यह है कि पॉलिटिकल नहीं है यहाँ पड़ताल के भी लोग हैं बालाकुर्ती के भी लोग हैं अन्ना के मुतवी भी यहाँ पे हैं घनपुरी के भी लोग यहाँ पर हैं सिर्फ और सिर्फ रिलीजियस लीडर ही आपको 90 परसेंट पर आए हैं जो आज हमारे साथ साथ ही मिठाई खीगे किसान की जो बेचैनी थी कि मुलाकात ही नहीं हो रही है तो आज इन शाती होगी और आइंदा साथ भी रहेगा और ख़ास पैगाम ये देना है कि हिंदुस्तान आज ये रमज़ान हमको मोहब्बत का माहौल देता है रमज़ान हमको खुद भी खुश हो दूसरों को भी खुश करें जैसा कि अभी मौला ने फरमाया है खुशी, खुशी बांटने से कम नहीं होती और गम किसी से बोलने से खुद बहुत कम हो जाता है आज एक आदमी नफरत के बाजार को खत्म करो मोहब्बत की दुकान खोलो एक आदमी सारा हिंदुस्तान के बाद आज हिंदुस्तान भर में मोहब्बत की जरूरत है आज हिंदुस्तान भर में विकास की जरूरत है खतरा ख़तरा बढ़िया आज है बरंग शहर है यहाँ से मोहब्बत की हम दुकान खोलेंगे यहाँ से मोहब्बत का पैगाम पहुँचेंगे ये हमारे शहर को लेता हुआ तेलंगाना को लेता हुआ सारे हिंदुस्तान में ला करे के सिर्फ मोहब्बत ही की दुकानें खोले और मोहब्बत वालों की ही हुत आए वालों की हुकूमत न आए ऐसी मोहब्बत वालों की हुकूमत आए जो सब को एक नजरिए से देखे ऐसी मोहब्बत वालों की हुकूमत आए जो गरीबों की मदद करे

शहर और के और डिस्ट्रिक्ट के मुसलमान में बेचें भी थी तो जो एम एल एज जीते हैं वो हमसे मिले नहीं हमारे से मुलाकात नहीं हुई हम एक दूसरे से साथ बैठे नहीं थे नागराज साहब से लेकर जालिया अब साहब सतान साहब सब यहाँ पर हैं और आज की महफिल की ख़ास बात यह है कि ये पॉलिटिकल नहीं है यहाँ परकाल के भी लोग हैं बालाकुर्ती के भी लोग हैं अन्ना के मुतवली भी यहाँ पे हैं घनपुरी के भी लोग यहाँ पर हैं सिर्फ और सिर्फ रिलीजियस लीडर ही आपको नाइन्टी परसेंट याद पर आए हैं जो आज हमारे साथ मेरे साथ के साथ खाना खीगे और मिठाई खेंगे ये किसान की जो बेचैनी थी कि मुलाकात ही नहीं हो रही है तो आज इन शाती हो गई और आइंदा साथ भी रहेगा और ख़ास पैगाम ये देना है कि हिंदुस् आज ये रमज़ान हमको मोहब्बत का माहौल देता है रमज़ान हमको खुद भी खुश हो दूसरों को भी खुश करें जैसा कि अभी मौला ने फरमाया है खुशी खुशी बांटने से कम नहीं होती और किसी से बोलने से खुद खुद कम हो जाता है आज एक आदमी नफरत के बाजार को खत्म करो मोहब्बत की दुकान खोलो एक आदमी सारा हिंदुस्तान के साथ तो आज हिंदुस्तान भर में मोहब्बत की जरूरत है आज हिंदुस्तान भर में विकास की जरूरत है खतरा खतरा बढ़िया आज एक बरंगल शहर है यहाँ से मोहब्बत की हम दुकान खोलेंगे यहाँ से मोहब्बत का हम पैगाम पहुँचेंगे ये हमारे शहर को लेता हुआ तेलंगाना को लेता हुआ सारे हिंदुस्तान में अल्लाह करे कि सिर्फ मोहब्बत ही की दुकानें खोले और मोहब्बत वालों की ही हुकूमत आए गोल की आए ऐसी मोहब्बत वालों की हुकूमत आए जो सब को एक नजरिए से देखे ऐसी मोहब्बत वालों की हुकूमत आए जो गरीबों की मदद करे हिंदुस्तान में मोहब्बत का माहौल दे दे रंगल में देरंगलिए है हिंदुस्तान भर में अल्लाह मोहब्बत की फिजा दो हजार चौबीस अल्लाह से दुआ है कि सारे हिंदुस्तान में मोहब्बत के फूल फिर जाए हिंदू मुसलमान में इतिहाद गरीबों की बेहतरी हो जाए सबके अच्छे दिन आने की जो है दुआ करें अल्लाह हमारी दुआ को फरमाए खास तौर पर जितने उल्मा कराम अब देर का सफर है खास तौर पर पालाकुर्दी घरपुर नरसम पेट ये जो जो पड़ताल जो जो भी आया है मुफ्ती साहब सो रहा है सुख का मैं इतनी दूर से मेरे बुलाए पे आए हैं मैं बेहद सलामी बाबा साहब का और हमारे मौलाना खास खादी से लेकर मुजाहिद साहब से लेकर सब सब लोगों का ये सत्तार खास भी एक ऐसी से साहब मैंने नूट या वे मस्जिद को गट्टी में मना गोल्ड मेडिकल सुने साहब

मेरे भाई जी कहिए कालिया जी या बैठे आपकी सबकी आशीर्वाद भी चाहिए सिर्फ कालिया जी के लिए नहीं ये बात किसी देश की प्रॉब्लम है देश को तो ये हो ये हो रहा बोल हमें नहीं मान ये हो रहा नहीं सबको मालूम है अगर ये बार अपन ये बार हंड्रेड परसेंट अपन इसके नाम पे ना फिर नहीं आया ये तस्वीर पे ये बात करना मैं कहना नहीं मालूम लेकिन ये दे नेक्स्ट मीटिंग में हम जरूर मिलेंगे इस बार भी जरा गौरव में लेकिन क्या करना क्या नहीं करना आप सब खुद हो मैं बोलने वाले नहीं हूँ आप सब खुद मालूम हूँ और हो रहे हैं ఏ వ్యవస్థ వచ్చినా ఒక అండంగా ఉంటూ మత సామరస్యాన్ని పరిరక్షించే దిశలో ఒక ఎప్పుడు కృషి చేస్తున్న వ్యక్తి మనకు శులభాష గారు మనందరికీ తెలుసు మరి ఈరోజు ఈ తిలాంటి కార్యక్రమం ఏర్పాటు చేసి మన అందరం వేదిక మీద కలవడానికి అవకాశం కల్పించిన వారికి నేను ప్రత్యేకంగా ధన్యవాదాలు కూడా తెలియజేసుకోవచ్చు ఒక మాట మాత్రం నేను స్పష్టంగా చెప్పదలుచుకున్నాను మన భారతదేశం అనేది సమక్యత ఒక నిదర్శనం స్వతంత్రం వచ్చినప్పటి నుండి కూడా హిందూ ముస్లిం క్రిస్టియన్స్ అనేది భేదాభిప్రాయాలు లేకుండా మత సామరస్ రక్షించుకుంటూ ముందుకు పోతున్న వ్యక్తులు ఈరోజు గల్ పౌరులుగా అదేవిధంగా బాధ్యత గల ప్రజాప్రతినిధులుగా మీ అందరికీ కూడా మా యొక్క బృందం తరఫు నుండి బాధ్యతగా ఈ మత సామరస్యాన్ని పరిరక్షించే దిశలు మా మీకు చేస్తాము లైక్ చేయండి షేర్ చేయండి కామెంట్ చేయడం మర్చిపోకండి సబ్స్క్రైబ్ చేయని వాళ్ళు వెంటనే సబ్స్క్రైబ్ చేసుకోండి మా వీడియోలు మీరు వెంటనే చూడాలనుకుంటే కింద ఉన్న గంట సింబల్ని గట్టిగా కొట్టండి